देखो सुपर बाइक में ना उनकी बाइक की ये फ्रंट देखता हूँ, मतलब उनका दिखता है, ठीक है, और आगे का भी दिखता है। तो मेरा फ़ोन है मेरे पास, ठीक है ना, मेरे पास कोई अच्छा कैमरा नहीं है, तो इसके वजह से मेरे को थोड़ा ऐसा लग रहा है कि मतलब ये नहीं आ रहा है, दिख रहा है, ठीक है ना, ये जो रेस वगैरह होता है ना इसमें दिखता है, तो वो चीज़ नहीं आ रहा अच्छे से। बट कोई नहीं, अभी मैं आपको जो कि है लेके चलता हूँ एक मज़ेदार सी लोकेशन पे, और आप लोगों को वहाँ पे जो कि अच्छे अच्छे नज़ारे दिखाएंगे। और मेरा ये एक्सपीरियंस मेरे को याद रहेगा फर्स्ट टाइम। और कुछ भाई लोग जो कि यहाँ पे वीडियो वगैरह बना रहे हैं, और अपन भी वीडियो ही बना रहे हैं। सो कोई नहीं।